दोस्तों अचानक से ये कोरोना आ जाता है तो लड़का उसे तोप से उड़ा देता है। फिर कोरोना का भाई बदला लेने के लिए लड़के के घर आ जाता है, लेकिन लड़का उसे मारकर भगा देता है। अब ये वह लड़का और उसका दोस्त जा रहा था, तभी कोरोना की ईयरशिप में से बहुत बड़ा कोरोना निकलता है तो लड़का यूज भी मारकर भाग देता है। लेकिन दोस्तों इस बार कोरोना पूरी तैयारी से आता है, बहुत देखने से पहले। लेकिन रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉट में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना। तुम्हारा आगे का समय अच्छा आए। हर बार की तरह इस बार भी ये कोरोना मारा